अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो करते हैं आज के अपने डेली के साइफ़र कार्ड कलेक्ट। आगे हैं हम अपनी ऐप के मेन पेज पर। डेली साइफ़र पर क्लिक करें। डेली साइफ़र पर क्लिक करने के बाद 2 मरतबा टैब, 1 मरतबा होल्ड और फिर 1 मरतबा टैब करें तो F क्लिक हो जाएगा। फिर 3 मरतबा होल्ड करें, ऐसे 3 मरतबा होल्ड करें तो O लिख हो जाएगा। उसके बाद फिर 2 मरतबा होल्ड करें तो M लिख हो जाएगा। उसके बाद फिर 3 मरतबा होल्ड करें तो O लिख हो जाएगा। ये देखें, ये हमारे आज के डेली साइफ़र कार्ड कलेक्ट हो चुके हैं। ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है सबको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आज के साइफ़र कोड मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूँगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।